लौट आया वो दिन जब हम छठ की घाट पर मिला करते थे। लौट आया वो दिन जब हम छठ की घाट पर मिला करते थे। दुख दर्द और सभी रिश्तों को प्यार से सिला करते थे। वो घाट ही हमारा ऐसा था जहाँ दुश्मनी भी दोस्ती में तब्दील हुआ करती थी। वो घाट ही हमारा ऐसा था जहाँ दुश्मनी भी दोस्ती में तब्दील हुआ करती थी। वो घाट ही हमारे यारों की तहसील हुआ करती थी। दशहरा बीत गया, बाकी गांव के माटी के बांध के रखे वाला माई के पर्व छठ आया। समय के साथ सब कुछ बदल गया, बाकी छठ ही वो ऐसा महापर्व है जो अब तक देश से लेके विदेश तक मनाया जा रहा है। ये गाने सुनते ही घर का याद आता है, घाट का याद आता है, याद आता है पियरी धोती और माई के हाथ की रोटी। सोना हमको याद आता है जब बिजली बत्ती का ज़्यादा चलन नहीं था ना, तो एक घाट तक से लाइट का व्यवस्था करने के लिए किरासन तेल से भरल माटी का डिबरी का उपाय होता था। वो ज़माना में यही लाइट के झिलमिलाहट को देख के मरकरी और बल्ब वाले लोग भी लज्जा जाते थे। अब ना वो झिलमिलाहट है ना डिबरी है। देखिए वो आदमी बड़ा किस्मत वाला होता है जिसका दिवाली दशहरा और छठ घर पर होता है। एवरी छठ में जाते तो अपने हाथे घाट सजाते, मरकरी लाइट लगवाते, अरग के बेरी दूध बटवाते। वो कभो लगता है कि दो चार रुपये अधिक कमाने के चक्कर में कहीं कुछ ना कुछ कमी होते जा रही है ज़िंदगी में। हमारी माई कहती थी कि फूल के बिना फुलवारी और बेटे के बिना महतारी हमेशा उदास रहती है। जैसे चाय में मिठास है, वैसे हम बिहारियों के लिए छठ है। कुछ चीज़ों के बिना ज़िंदगी फीकी सी लगती है और उन चीज़ों में सबसे पहले आता है छठ। अगर छठ नहीं तो हम बिहारी नहीं। मंदिर की घंटी आरती की थाली, नदी के किनारे सूरज की लाली। जिंदगी में आए आपके बहार, आपको मुबारक हो छठ पूजा का त्योहार। के पास पर उगे लहसुन सूरज मल जाके।